पांचों में ये है शातिर नंबर 1 राजू लंबू। हाल ही में हुए एक स्टिंग ऑपरेशन से तय हो गया कि ये राजू लंबू ही बापू के खिलाफ रच जाने वाली हर साजिश का सबसे बड़ा मास्टरमाइंड है। शातिर नंबर 2 सुखाराम उर्फ सुखविंदर सिंह हरविंदर सिंह उर्फ सुखिया उर्फ अघोरी। इस अघोरी के जितने चेहरे हैं ये उतना ही बड़ा शातिर भी है। स्टिंग ऑपरेशन में लंबू ने ये भी खुलासा किया है कि उसने सुखा को शराब मुहैया कराई थी। शराब, वो भी महात्मा गांधी के गृह राज्य में, जहां शराब पर पूर्ण पाबंदी लगी हुई है। शातिर नंबर 3 दिनेश, आश्रम से निष्कासित। दिनेश बापू के खिलाफ रची जाने वाली हर साजिश में बराबर का साझेदारी रहा। शातिर नंबर 4 वैद्य अमृत प्रजापति, आश्रम से निष्कासित। दरअसल जिस बुर्के वाली महिला को लेकर बापू के खिलाफ आरोप लगाए गए हैं वो इसी शख्स की धर्मपत्नी थी, जिसे सामने कर इन लोगों ने बापू पर निशाना साधने की कोशिश की। ये हम नहीं कह रहे हैं, ये बात खुद अमृत ने सूरत के रंदेर पुलिस थाने में कबूल की है। शातिर नंबर 5 महेंद्र चावला, आश्रम से निष्कासित। ये वो शख्स है जो बापू के खिलाफ रचे जाने वाली हर साजिश को बखूबी मैनेज करने का काम करता है। लेकिन संदेश अखबार के कम होते पाठक ने साफ शब्दों में संदेश अखबार को भी संदेश दे दिया है कि बापू के खिलाफ झूठी और मनगढ़ंत बातों को कतई सहन करने को तैयार नहीं है। ब्यूरो रिपोर्ट A to Z न्यूज। यानी लाख कोशिश की जाए श्रद्धा के साथ खिलवाड़ करने की, हकीकत को यहाँ पर झुठलाने की भी कोशिश की, लेकिन सच अब सबके सामने है और उन 5 चेहरों को हमने दिखाया आपके सामने जो इस साजिश में पूरी तरह से शामिल हैं। बापू के खिलाफ रची जाने वाली हर साजिश जब नाकाम होने लगी तो आश्रम की रग-रग से वाकिफ राजू चंडोक ने एक नया पैतरा चला। वो आश्रम का कारिंदा रह चुका है और किसी भी कीमत पर बापू को बदनाम करने पर तुला हुआ है। इसके लिए उसने खुद को घायल करने का स्वांग भी रच डाला। वो जिस अस्पताल में भर्ती हुआ वहां हमारे संवाददाता ने उस अस्पताल के चेयरमैन या फिर PRO से मिलने की कोशिश की तो और बात करने की भी कोशिश की तो वहां से उन्हें दूर कर दिया गया और सामने आने से भी मना कर दिया गया। ऐसे में सवाल ये उठता है कि आखिर अस्पताल प्रशासन ने ऐसा किसके इशारे पे किया है। इसके बाद हमारे संवाददाता ने रुख किया उस जगह का जहां उसे ये कथित तौर पर राजू को गोली लगने की अफवाह उड़ाई गई। ना किसी को गोली चलने की आवाज सुनाई दी और ना ही पुलिस को गोली का कोई खोल ही बरामद हुआ। मैं आपको बताना चाहूंगा कि कई सवाल हैं। जिस प्रकार से घटना स्थल से कोई भी चीज पुलिस को कोई ऐसा सुराग नहीं मिला जिससे कहा जा सकता है कि जो घटना स्थल है वहीं पे घटना घटी है। सिर्फ और सिर्फ इसकी गवाही में अगर बात करें तो कोई भी साक्ष्य ऐसा सामने नहीं आया जिसने इस बात की गवाही दी हो कि घटना यहीं पर घटी थी। सिर्फ और सिर्फ राजू का कहना है। दूसरा सवाल यहाँ ये उठता है कि राजू को जिस प्रकार से अगर सरकारी कैंप में ले जाया गया तो सरकारी हॉस्पिटल में क्यों नहीं ले जाया गया। उसको घर से काफी दूरी पर लगभग 8 किलोमीटर की दूरी पर साल हॉस्पिटल में ले जाया जाता है जहां उसका इलाज चलता है। साल हॉस्पिटल में जो वहां के CMO हैं या PRO हैं किसी से मिलने नहीं देते और उनका कहना ये होता है कि इसके लिए पुलिस ने मना किया है। पुलिस इनकी सुरक्षा की दृष्टि से इस बात से मना करती है। तो इन तमाम चीजों को अगर देखें और जब एक सूत्रों की बात माने तो जिस प्रकार से गोली चली उसमें एक निजी अखबार ने यहाँ छापा था कि 3 गोलियां चली, 2 उसके बैग से टकराई और तीसरी उसके शरीर में लगी। तो ये कहा जा सकता है कि लोगों का जो कहना है और जो मिलने वाले थे उनका भी कहना है कि जब वो राजू से मिले तो उसके कलाई पे पट्टी बंधी हुई थी, जबकि FIR के मुताबिक अगर हम बात करें तो जब गोली सीने में लगी और कंधे पे लगी तो पट्टी कलाई पे क्यों है। चलिए, गोली की साजिश भी आपने सुन ली। आखिर ऐसे में सवाल ये उठता है कि जब उस शख्स ने बार बार चीख के ये कहा कि मुझ पर गोली चली तो आखिर सामने आकर ये क्यों नहीं दिखाया, प्रमाण क्यों नहीं दिया कि उसे वाकई गोली चली है। और गोली चलने के बाद वो खोल कहां गया जिससे कारतूस की बात हम कर रहे हैं। पुलिस को ये खोल अभी तक बरामद नहीं हुई। साथ ही साथ जहां पर गोली चलने की बातें आई वहां पर आवाज तक नहीं सुनाई दी। आखिर फिर गोली कैसे चली और गोली कहां से आई। हमें करना था उस हर साजिश का जो बापू के खिलाफ रची जा रही थी। बस फिर क्या था, हमारे संवाददाता रवि सीधे पुलिस स्टेशन पहुंच गए पूरे माजरे की पड़ताल करने के लिए।
खड़े हैं साल हॉस्पिटल के सामने, जहां पर राजू का इलाज चल रहा है। गोली लगने के बाद राजू इसी अस्पताल में अपने इलाज के लिए आया था और अभी उसका इलाज यहां चल रहा है। लेकिन मामला पूरी तरह से साफ नहीं हो पाया है कि वो सिर्फ पुलिस ने इतना बताया है कि वो सुरक्षित है, खतरे से बाहर है, लेकिन किसी को भी मिलने की इजाजत नहीं है। हमने यहाँ पर सीएमओ से बात करने की कोशिश की, अस्पताल के पीआर से बात की और उनको कहा कि हम उनसे मिलना चाहते हैं, लेकिन इस बात के लिए साफ मना कर दिया गया कि कोई मिल नहीं सकता। और उनसे जब प्रशासन से, जो अस्पताल का प्रशासन है, उससे जब हमने बात करने की कोशिश की आखिर ये पूरा मामला क्या है, उनको कहाँ कहाँ गोलियां लगी है, उनकी स्थिति कैसी है, तो उन्होंने सीधा मना कर दिया, कैमरा अंदर ले जाने से मना कर दिया। तो इन तमाम बातों को देखते हुए और जिस प्रकार से घटनाक्रम हुई है और जो घटना घटी है, उसमें एक बात तो सामने जरूर आती है कि जो कुछ भी है पुलिस इसको पर्दे के पीछे रखना चाहती है और राजू और पुलिस के अलावा इस बात की जानकारी शायद किसी के पास नहीं है। ये पूरा खेल क्या है, इसको समझने की कोशिश करेंगे और आगे जब पुलिस प्रशासन से बात करेंगे, जो हमने पहले भी कोशिश की है जिसमें सफलता नहीं मिली, तो आगे भी हम इस बात की कोशिश करेंगे कि हमें कुछ जानकारी मिले और जो भी जानकारी मिलेगी वो आपको हम दिखाएंगे। बिल्कुल, यही नहीं, चंडोक की चालाकी अस्पताल में भी देखने को मिली। चंडोक अस्पताल में भर्ती था, लेकिन वो कौन लोग थे जिन्होंने उसे ही नहीं, अस्पताल के मालिक और उसके पीआरओ को भी हमारे संवाददाता से मिलने नहीं दिया। खड़े हैं उस स्थान पर जहां पर राजू को गोली लगी थी और आपको मैं बताना चाहूंगा कि ये वही जगह है जहां पर राजू ने कहा कि उस पे 3 गोलियां चली थी। और मैं दिखाना चाहूंगा कि यहां से उसकी घर की दूरी ज्यादा नहीं है, ये गली आप देख सकते हैं, ये गली है जहां से उसके घर का रास्ता जाता है और यही वो जगह है जहां पर उसको गोली लगने के बाद उसका कहना है कि यहाँ पे जब उसको गोली लगी तो लोग इकट्ठा हुए। लेकिन उसको और FIR की बात करें, FIR के मुताबिक अगर हम बात करें तो राजू को 3 गोलियां लगी, 2 कंधे पर और 1 छाती पे। लेकिन छाती पे किस स्पॉट पे गोली लगी ये पुलिस बताने से इनकार कर रही है। या FIR में भी ये बात नहीं कही गई कि वो जगह कौन सी है। दूसरी बात कि अगर गोली चली तो पुलिस को अब तक इस छानबीन के दौरान कोई भी कैप नहीं मिला, गोली का कोई खोखा बरामद नहीं हुआ, अगर तो वो आखिर गया। अरे काली राम का खुल गया पोल, बीच बजरिया फट गया ढोल, हो गया उसका डब्बा गोल, बोल हरि बोल हरि बोल हरि बोल। काली राम का खुल गया पोल, बीच बजरिया फट गया ढोल, हो गया उसका डब्बा गोल, बोल हरि बोल हरि बोल हरि बोल। हमने A to Z के माध्यम से उन हर सच्चाइयों को आपके सामने लाके रख दिया जिन सच्चाइयों को शायद आपको जानना बेहद जरूरी था, और इन्हीं सच्चाइयों के बल पर एक सच की जीत होने का दावा भी करते आए हैं। और ऐसे भी हकीकत भी यही कहती आई है कि सच को तकलीफ जरूर होती है, लेकिन सच की जीत होती है, और इसी उम्मीद पर शायद दुनिया भी कायम है। बहरहाल हमारी इस खास पेशकश में फिलहाल इतना ही। अहमदाबाद में संत आसाराम जी बापू के साधकों पर हुए पुलिस अत्याचार के खिलाफ बापू के वकील BM गुप्ता ने सुप्रीम कोर्ट जाने का मन बना लिया है। साथ ही उन्होंने कहा कि ये सारी कार्रवाई राज्य सरकार के इशारे पर हो रही है। वो गांधीनगर का इंसिडेंट, उसके बाद वहाँ आश्रम में आकर तोड़फोड़ करना, मारना, कंप्यूटर तोड़ डालने, पब्लिक को मार मार के वहाँ से उठा जाना, दूसरे दिन छोड़ जाना, ये सारी हकीकत और हमारी फरियादों पर न तो गांधीनगर पुलिस जो है इन्वेस्टिगेशन कर रही है और न ही जो है अदालत या साबरमती पुलिस इन्वेस्टिगेशन कर रही है। तो पुलिस जो है राज्य सरकार के कंट्रोल में है और राज्य सरकार जिस तरह बोलती है उस तरह पुलिस कर रही है, वो बिल्कुल गलत लगाई है। और ये बाद में जो मैनिपुलेट हुई है कंप्लेंट, हकीकत में मेरा ये मानना है राजू ने बापू का नाम नहीं लिखाया था, लेकिन बाद में फरियाद फाड़कर और दूसरी फरियाद तैयार की और उसमें बापू को इन्वॉल्व किया गया। संत आसाराम बापू के पूर्व सचिव राजू चंडोक पर हमले के बाद से जिस तरह से बापू के खिलाफ FIR दर्ज की गई, उस पर भी कई सवालिया निशान लगे हैं। जिस राजू चंडोक ने बापू पर जो आरोप लगाए हैं, उन पर यकीन करने से पहले उसके पिछले रिकॉर्ड को देख लेना जरूरी है, क्योंकि राजू चंडोक पर पीछे से गोलियां चली थी। पीठ पर गोलियां लगने के बाद राजू चंडोक मुंह के बल गिर गया था। ऐसे में उसका ये कहना कि उसने हमलावरों को देखा है, इस पर सवालिया निशान लगाना लाजमी है। बापू के आश्रम के प्रवक्ता ने इस पूरे मामले की CBI जांच कराने